बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज लाई हूँ एक न्यू व्लॉग, छोटा सा व्लॉग है। संडे का दिन है, रमज़ान से पहले का ये व्लॉग है। तो बस एडिट करना रह गया था, वॉइस ओवर करना, तो मैंने कहा चलो आज इसको वॉइस ओवर करती हूँ। और ये जी अयान पढ़ रहा है। आज सुबह बहुत जल्दी उठ गया था, तो फिर सुबह से खेल रहा था। संडे पे पता नहीं क्यों बच्चों को बहुत जल्दी जाग आ जाती है, और जिस दिन स्कूल जाना होता है उस दिन उठाते रहते हैं हम। तो बस अब मैंने इसको काबू किया हुआ है। मैंने कहा अब तुम आराम से टिक के पढ़ लो। और ये देखें जी, रूम कितना फैला हुआ है। बिस्तर वगैरह सारे तय करने वाले हैं। और ये जी सुहान ने अपने सारे सिरप टोकरी में रख लिए हैं, और जो पुरानी चीज़ें थी, पुराने वाले सिरप को बाहर निकाल दिए हैं। तो बस अब मैं रूम वगैरह सारा सेट करूँगी और क्लियर करूँगी। उसके बाद चलेंगे किचन में। तो चलें जल्दी से हम बिस्तर वगैरह तय कर लेते हैं, बेड वगैरह सारा सेट कर देते हैं। और उसके बाद जाएंगे किचन में, देखेंगे क्या आज खाना पकाना है, और दूध भी बॉईल करना है। अभी गैस की भी टाइमिंग अभी मतलब वैसे ही है, रमज़ान आने वाला है, लेकिन गैस की शेड्यूल बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ अभी तक। देखें रमज़ान में क्या होता है। और ये देखें जी, रूम मैंने सारा सेट क्लियर कर दिया है, और अब चलेंगे हम किचन में। तो बस सारा कुछ साफ़ हो गया है। अब चलते हैं किचन में। और जी बस यहाँ पर बच्चे पढ़ रहे हैं। यहाँ सुहान अयान पढ़ रहा है, और सुहान को भी मैंने बिठाया हुआ है पढ़ने के लिए, क्योंकि संडे है। और मैंने कहा चलो मैं आपको रफ़ काम करवा लेती हूँ। और ये जी दूध भी आ गया है, और आज बनने लगी है मसरों की दाल भुनी हुई। किस के यहाँ ऐसे मसरों की दाल भुनी हुई बनती है। तो चलें जी, बस पहले अब दूध को बॉयल करते हैं, और उसके बाद बनाएंगे खाना। उसका मसाला वगैरह रेडी करेंगे दाल का। दाल बनाने से पहले मैं बनाऊंगी सुहान के लिए कहवा, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा खांसी है, और मतलब शदीद खांसी है कि रात में सो नहीं पाता। तो बस पहले कहवा बनाऊंगी, उसके बाद दाल पकाएंगे। तो कहवा बनाने के लिए मैंने ले लिया एक छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, थोड़ा सा अदरक, 2 लौंग, और बस इसको रख देंगे हम हल्की आंच पर पकने के लिए। आधा गिलास है, और बस 2 घूंट रह जाएंगे। इतना पक जाए कि 2 से 3 घूंट रह जाए, तो बच्चों को फीडर में दे दें इंशाल्लाह। शहद डाल के दें तो खांसी का फ़ौरन आराम आ जाएगा, 2-3 दिन दें। तो बस जी खाना वगैरह बना लिया था, खा लिया था, और अब हम जा रहे हैं बाज़ार। बर्तन शर्तन भी सारे मैंने धो लिए थे, बिल्कुल फ्री हो गई थी। और अब चलेंगे बाज़ार, बच्चों की करेंगे ईद की शॉपिंग। सोचा कि पहले ही बच्चों की शॉपिंग कर लें रमज़ान से पहले ही, क्योंकि फिर रमज़ान में तो बिल्कुल भी निकला नहीं जाता, और रोज़े के साथ तो वैसे ही दिल नहीं करता कहीं पे भी जाने का। घर के भी और काम होते हैं, तो फिर काफ़ी थकावट हो जाती है, और रोज़ा भी होता है। तो इसलिए बच्चों की फिर डिसाइड किया कि पहले ही शॉपिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा काम था, तो यहाँ पे इसलिए रुके हुए थे, इंतज़ार कर रहे थे। कुछ काम था तो इसलिए गए थे। तो बस यहाँ पे गाड़ी में इंतज़ार कर रहे थे, और अब हम पहुँच गए हैं। बस अब लेंगे कपड़े वगैरह बच्चों के। तो बस यहाँ पे मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बना सकी, क्योंकि बच्चों को कपड़े ट्राई करके लेने थे, तो फिर इसी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सकी। तो बस हमने पहले बच्चों के लिए पैंट शर्ट्स वगैरह वगैरह लिए, और उसके बाद फिर हमने शूज़ वगैरह लिए। तो सॉरी सैंडल्स वगैरह ली, सैंडल्स ली। तो बस सारी शॉप्स पे कोई इतने ख़ास डिज़ाइन नहीं थे, बस एक शॉप पे जो अयान का पसंद आ गया तो वही लिया हमने, और कोई आँख में जच नहीं रहा था। तो बस बच्चों की शॉपिंग वगैरह की, और फिर हम आ गए घर। अब हम जा रहे हैं घर। तो बस घर आके बस कपड़े वगैरह रखे कबर्ड में, और सारी चीज़ें रखी, और अब बन रही है किचन में चाय, और मैं कर रही हूँ रेस्ट। बहुत थक गई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज का व्लॉग छोटा सा आपको अच्छा लगा होगा। दुआओं में याद करिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।